इस आदमी ने ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जिससे पूरी दुनिया परेशान थी और इंडियन ने तो अब इसको फैशन ही बना दिया। दरअसल यूरोप में जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चल रहा था, लोग दिन भर फैक्ट्रियों में काम करते थे, खासकर महिलाएं। ऐसे में थककर घर आने के बाद खाना बनाना इनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज था। सबको कुछ ऐसा चाहिए था जो झटपट बने और पेट भी भरते। इस प्रॉब्लम को नोटिस करते हैं जूलियस और एक ऐसी कंपनी बनाई जिसमें बनाए जाते थे रेडी टू कुक नूडल्स, यानी आज की मैगी। सोचिए, लोगों को टाइम बचाने के लिए बनाई गई चीज आज टाइम पास की सबसे बड़ी वजह बन गई है। और शायद यही रीजन है कि मैगी के हर साल की कमाई 1000 करोड़ से भी ज्यादा है।